आज हम आपको बताएंगे कंप्रेसर सही है या ख़राब है, कैसे टेस्ट करना है। कंप्रेसर को डायरेक्ट लगा के चेक करेंगे और इसके दो पिन जो है हमने लगा दिया है, एक ऊपर में लगाया है और दूसरा नीचे दाएं की तरफ वाले में लगाया है। तो स्विच ऑन करेंगे, पेचकस की मदद से यानी टेस्टर की मदद से हम इन दोनों नीचे कनेक्शन को आपस में टच करेंगे। जैसे कि हमने स्विच ऑन कर दिया है तो अब इसको हम दोनों लाइन में शॉर्ट करेंगे। तो जैसा कि हमने शॉर्ट किया है, लेकिन कंप्रेसर थोड़ा घूम के बंद हो जाता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं स्पार्क भी हो रहा है, तो देख सकते हैं। तो इसी तरह चेक करना है कंप्रेसर को डायरेक्ट लाइन में लगा के कि अगर कंप्रेसर अच्छा होगा तो ये वर्क करने लग जाएगा। अगर इस अवस्था में आपके कंप्रेसर नहीं घूम रहा है तो यानी ये 100% आपकी ये कंप्रेसर ख़राब है।